साथियों, दीपावली के त्योहार पर माँ हमारे रिश्तेदार के घर पर रंगोली बनाने के लिए जाती है। तब वहाँ वो लोग मेरी माँ को घर में घुसने नहीं देते और माँ को चप्पल मारकर घर से निकाल देती है और कहती है, चली जा, हमारे घर पर दोबारा कदम मत रखना, और रंगोली बनानी है तो अपने उन कामचोर बेटियों से बनाने को बोल दे। फिर क्या, मेरी माँ तो घर आकर फूट फूट कर रोती है और मुझे सारी बात बता देती है। फिर दीदी रिश्तेदार को सबक सिखाने के लिए रंगोली बनाने लगती है और पूरे 10 घंटे की मेहनत के बाद रंगोली बनने ही वाला होता है। लेकिन उसके बाद मेरे साथ कुछ ऐसा होता है, उसे देखकर तो आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। लेकिन उसे देखने से पहले बेटा तेरी माँ मर जाएगी। अगर तुमने इस वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो, और हाँ, जाते जाते कमेंट में जय दुर्गा माता लिख देना, ये मेरा श्राप है। लास्ट में तो रिश्तेदार की आंखें फटी की फटी रह गई।